नाजरीन की खिदमत में सलाम व आदाब। मैं हूँ सैयद हाशिम रिजवी। आप देख रहे हैं वॉइस ऑफ लद्दाख। नाजरीन, जिस तरह आप जानते हैं कि पिछले 3-4 दिनों के दौरान ज़िले करगिल के मुख्तलिफ इलाकों में क्लाउड बर्स्ट यानी बादल फटने के वाक़यात पेश आए, जिसके नतीजे में बहुत से इलाकों में सैलाबी कैफियत तारी हो गया और ज़मींदारों के, ख़ासकर गरीब किसानों के ज़मीन समेत उनके फसल को नुकसान पहुंचा है। इस वक्त हम पहुंचे हैं करचकर इलाके में, जहां शनिचर के रोज़ बादल फटने के नतीजे में बड़े पैमाने पर सैलाब आए। उस सैलाब ने लोगों के खेतों को, खेत खलियानों को तबाह कर दिया, दरख्तों को तबाह कर दिया। न सिर्फ लोगों के खेतों और दरख्तों को नुकसान पहुंचाया, बल्कि इस सैलाब की वजह से जो बरचोल नाले के नदी है उसका रुख मोड़ कर दूसरे तरफ कर दिया, जिसके सबब यहाँ के लोगों के ज़मीनों का काफ़ी नुकसान पहुँचा है, बल्कि रहायशी मकानात को भी ख़तरा लाहक है। इस वक्त हम करचखर के इस नाले में हम मौजूद हैं। हम करचखर के मुख्तलिफ लोगों के उनके तासुरात जानने की कोशिश करेंगे, उनके क्या मुतालिबात है, हुक्काम तक वो क्या पहुँचाना चाहते हैं। यही कुछ नाजरीन तक पहुँचाने के लिए हम इनसे मुलाकात करने यहाँ पे आए हैं। इनके दरख्वास्त पर हम आज करचखर में आए हैं और उनके मसाइल हुक्काम बाला तक रखने की कोशिश करेंगे। आप देखते रहिए वॉइस ऑफ लद्दाख। इस वक्त हमारे साथ करचखर के कुछ मुअज़्ज़िज़ लोग भी मौजूद हैं। मौलाना अब्बास करारी साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं। क्या कहना चाहेंगे सर? जिस तरह से शनिचर के रोज़ पूरे ज़िले के मुख्तलिफ इलाकों में बादल फटने के वाक़यात पेश आए और करचखर में भी बादल फटने के नतीजे में बड़े पैमाने पर तबाही हुआ है, तो आप क्या कहेंगे और हुक्काम से क्या मुतालिबा करेंगे? क्या अहम आपके इशूज़ है, उस पर आप अपने तासुरात पेश करें। देखिए, आपने भी अभी कहा कि परसों जो क्लाउड बर्स्ट हुआ, जिसकी वजह से यहाँ पे सैलाब आया और बड़ी तबाही मची, फसलों को नुकसान आया और बहुत से किसान जो है उनके खेती के पूरी फसलें जो है वो तबाह हो गई। जहाँ तक करचखर की बात है, यहाँ पे 80 हाउस होल्डर हैं, लेकिन उसमें 2 ही घर में मुलाजिम हैं और मैं ये समझता हूँ कि एक बहुत बड़ा बैकवर्ड एरिया है और गवर्नमेंट की मुलाजिमत से खाली एक गांव है। उस गांव में फ्लड आता है और पूरा यहाँ पे उद्दम मचाता है। आप देखिए, आपने पूरे एरिया को कवर किया है। इसके बाद हमारे सीसी साहब आते हैं और पूरी टीम के साथ वो आए और इन्होंने विजिट भी किया। और इन्होंने ये कहा कि ये जो मैंने सुना है, उन्होंने कहा है कि ये फ्लड एक कुदरती आफत है जिसके सामने हम ज़्यादा कुछ नहीं कर सकते। मैं बड़ा अनफॉर्चुनेट इस बात को समझता हूँ। सीसी हमारा सिटिंग काउंसलर है, वो चाहे तो कुछ भी कर सकते हैं। आप देखिए, अभी दरिया का रुख जो है इन मकानात की तरफ गया हुआ है, 2 मकान बिल्कुल ख़तरे के ज़िद में है। मैं ये चाहता हूँ डीसी हमारे सीसी साहब से मुतालिबा करूँगा कि आप सिटिंग काउंसलर है और आपकी जिम्मेदारी है कि आप किसी भी हालत में फर्दर इस अभी यहाँ पे LNT भेजकर इस दरिया को अपने रुख से मोड़ दें। एक दूसरी बात यह है कि जितने भी लोगों को नुकसानात हुए हैं उसका तखमीना लगाया जाए और उसकी भरपाई की जाए। फर्दर दरिया के पानी को रिस्टोर किया जाए अपने मखसूस पहले की जगह से, क्योंकि मैंने अभी देखा, मैं अभी सुबह पहुंचा हूं, यहाँ लोग कहते हैं कि रात को ऊपर से पानी आ गया और ये जो एरिया है ये कल तक सही था और पूरा इसको तबाह करके ले गया। अगर हम अपनी दामन ये कह के जाड़ेंगे, हमारी जिम्मेदारी, जिम्मेदार हमारे एडमिनिस्ट्रेशन की ये एक आफत है, हम कुछ नहीं कर सकते, तो ये तो बहुत अनफॉर्चुनेट बात है। आप क्यों नहीं कर सकते हैं? इधर से आप कहते हो कि हमारे यहाँ इतने फंड इस वक्त गुजार हो जाते हैं, हमें फंड्स लगाने का टाइम नहीं है और फ्लड कंट्रोल का अलग से पैकेज होना चाहिए और उस एतबार से फौरी तौर लोगों को राहत करने का काम करना चाहिए। मैं हमारे DC साहब से भी गुजारिश करूंगा। परसों यहाँ पे मैं खुद भी मौजूद था, लोग यहाँ इंतज़ार कर रहे थे, नमदार साहब था, जिम्मेदार थे कि DC साहब आएंगे, लेकिन बाद में हमें पता चला DC साहब सांगरा से वापस चले गए। मैं DC साहब से निवेदन करूँ कि आप खुद स्वयं आए, हो सकता है यहाँ पे आपके आने की वजह से और भी बहुत मसाइल जो है वो हल हों। यहाँ जो खेती जिसकी काटी गई है वो अकेला बंदा है,
घर का कम से कम 6-7 नफर का परिवार वो मजदूरी से पालता है, 2 बच्चे उनके बाहर पढ़ते हैं। अब आप देखिए कि उसकी खेती चली गई, वो किस तरीके से जिंदगी गुजारेंगे। जब एडमिनिस्ट्रेशन यूटी आने के बाद तो हमारी ये भी एक दावेदारी थी कि पैसे बहुत आ जाते हैं, फर्दर हम उसको रजिस्टर करा सकते हैं। तो मेहरबानी प्लीज़ हम एलजी साहब से भी गुजारिश करते हैं, हम चीफ सेक्रेटरी साहब से भी गुजारिश करते हैं कि आप आएँ और देखिए। और ये एक बात यहाँ पे मैं ऐड करना चाहता हूँ, एक हिस्टोरिकल विलेज भी है सामने, जहाँ से पानी की कटाई हो रही है वहाँ बुद्धा स्टेचू है। ये सारी खूबसूरती ख़त्म हो रही है, प्लीज़ इसको बचाइए ताकि टूरिज़्म के इस वे को भी बचाया जा सके और लोगों को राहत दी जा सके। मैं इतना कहता हूँ जी। जी, तो करचकर के आवाम का कुछ अहम मुतालिबात है। एक तो दरिया का रुख जिस तरह से लोगों के ज़मीनों की तरफ मोड़ गया है, उसको रिस्टोर किया जाए और दरिया को, नाले को अपने असली शक्ल में पहुंचाने के लिए जल्द से जल्द इक़दाम उठाए जाए। साथ ही साथ इनका ये भी मुतालिबा है कि करचखर चूँकि एक पसमानदा इलाका है, हालांकि ये करचखर तारीख़ी एतबार से अहमियत के हामिल है, लेकिन यहाँ पे गुर्बत और पसमानदे की वजह से लोग सिर्फ ज़मींदारी पे इनका इन्हिसार है, जिसकी वजह से अब जब इनके ज़मीन ही चले जाए तो लोग फ़ाक़ाकशी पे भी मजबूर हो सकते हैं, लोगों को मुश्किलात का सामना करना पड़ सकता है। लिहाजा ज़िला इंतज़ामिया को चाहिए, ख़ासकर डिप्टी कमिश्नर करगिल और हिल काउंसिल को चाहिए कि लोगों को फौरी तौर पर मुआवजा फराहम किया जाए, उन्हें कंपनसेशन दिया जाए। ये करचखर के लोगों का मुतालिबा है। हम हुक्काम बाला तक इनके मसाइल को पहुंचाने की कोशिश करेंगे और हुक्काम को चाहिए कि लोगों के मसाइल पर गौर करके जल्द से जल्द, इससे पहले कि कुछ और हादिसा पेश आए, यहाँ पे काम किया जाए। एक बात मैं यहाँ पे ऐड करना चाहता हूँ सर कि फौरी तौर दरिया को अपने पहली पोजीशन में लाने के लिए यहाँ पे हमारे लोगों ने जो खेत के मालिक हैं उनसे भी बात की है। यहाँ से हम घास कटा के इधर से जीसीबी या एलएनटी जो भी वो बेचना चाहते हैं उसको हम यहाँ नीचे आने के जो रास्ते वो फराहम करेंगे। हम सीसी साहब से गुजारिश करते हैं कि आप फौरी तौर एक ऑर्डर इशू किया जाए फ्लोट कंट्रोल वालों को या इरिगेशन वालों को, या आप हमारे सब डिवीज़न सांकू के जो एग्जिन साहब हैं उनको आने का रास्ता हम फराहम करेंगे। अब फौरी तो इसको अपने पोजीशन पे लाया जाए, वरना ये जो मकानात यहाँ पे बने हुए, यहाँ पे जो ज़मीन है वो सब का सब तबाह हो जाएगा। इसके बाद फिर हम कहेंगे फिर हम कुछ कर सकते थे, अब जब कुछ कर सकते हैं तो फिर कर लीजिए प्लीज़। Sakyat gama dirin san la gen la yang sharu don se chate kherin lihaza acha sisi na deshi sa acha guzarish bet gamtu yang snapasi matsos ton se tam moduna di nalon chu niel tajot pen daksan sapanda a sakyatun la juksot long mana thoru khote mata ma yang nam jaka to khorna acha mana khatarayat chana meherbani bas jalat acha di gamtu snapasi matsos tam orgo chana achi mana awsti sakyat gama chate kherin dona kharang acha ka Jambon yot gulang khatara sonse aje ka gal bibi maqbarang yot chana desert pongama chutan so chana lihaza achaz meherbani zare sisi saheba de jaga yon se road pe kane chikta sena son achaz man argam thim malsola chang ba men mazare chana mana daksan takpana mana sisi saheba mana achi tourism mi nang zeskanin chana ngas daksan takpana sisi ngacha mana BJP chose mana nangol timon chbang acha phins tamat daksan ngacha umed yot Sisi sang BJP na coalition ba nga chidi modon sak jospari queens halbok chana daksan takpana nga mana sisi mana moyong chupa jas mana kintas mana word matans mindere chana daksan nga umediot BJP na acha coalition ba na acha BJP lang queens himayat ba sang chizes pong ba se di lasun sak queens jospari kamyab ya oju yantan serum शिवसेना ये इनका अहम मुतालिबा ये है कि चूँकि करचकर मैंने पहले ही कहा कि ये एक तारीख़ी गांव है, यहाँ पे बुद्धा स्टैचू है, तो न सिर्फ लोगों की ज़मीन को, मकानों को ख़तरा है बल्कि बुद्धा स्टैचू को भी ख़तरा है। तो लिहाजा यूटी एडमिनिस्ट्रेशन को चाहिए कि इस पे फौरी तौर पे इक़दाम उठाकर कंसर्न डिपार्टमेंट को कह के यहाँ पे फौरी तौर पर सबसे पहले
उस जगह पे प्रोटेक्शन लगाने की ज़रूरत है। प्रोटेक्शन बंद लगाए और साथ ही साथ दरिया का रुख जिस तरह से मोड़ कर लोगों की ज़मीनों को तबाह कर रहा है, तो दरिया को अपने असली जगह पे पहुंचाने का ये लोग मुतालिबा कर रहे हैं। एक मुश्किल और एक अहम ये बात रह गई, करसखर में जिस तरह से सनीचर को सैलाब आया, तो उस सैलाब की वजह से अब तक कितने किसान, कितने लोग मुतासिर हुए और लोगों के जो ज़मीन है तखमीनन तकरीबन आपके हिसाब से कितना नुकसान हुआ? यहाँ पे ऐसे भी किसान हैं कि जिनके पास एक ही दो ही खेती थी। मैंने सुना है कि मैं कल यहाँ पे पहुँचा हूँ, बहुत से लोग यहाँ पे 8-10 लोग तो ऐसे हैं जिनके पास अब कुछ रहा ही नहीं। ना उनकी गेहूं बो रखा था वो भी चला गया, घास की बंदोबस्ती वो भी चली गई। अब वो क्या करेंगे? वहाँ पे 2-4 खेतों पे इतने इतने बड़े बड़े पत्थर आए हैं, कभी उनको हटाना उनके लिए मुमकिन नहीं है, एक चीज़। दूसरी बात ये कि ये जो नाला है इसको इतना खाई लगाई गई है कि अब नेक्स्ट टाइम में हम ना ट्रैक्टर ले जा पाएंगे, ना वहाँ पे खाद पहुँचा पाएंगे। पहले जानवर के ज़रिए से, गधे के ज़रिए से वहाँ पे खाद पहुँचाया जाता था, अब तो वो भी नामुमकिन हो गया। मैं ये चाहूँगा कि हमारे एडमिनिस्ट्रेशन, बिलखुसूस हमारे सिटिंग काउंसलर डॉक्टर जफर अखुंद साहब जो सीसी भी है, मैं ये चाहूँगा आपसे, मेरी मुतालिबा है, न सिर्फ मेरा मुतालिबा है, पूरे गांव का मुतालिबा है कि हमारी ये जो नाला है, इस नाले पे कम से कम 3-4 जो है वहाँ पे सीमेंटेड पुल बनाया जाए, ताकि उस तरफ ट्रैक्टर जा सके, उस तरफ खाद वगैरह ले जाया जा सके। एक दूसरी बात, जितना नुकसान हो गया, सीसी साहब खुद स्वयं यहाँ तशरीफ लाए थे, उन्होंने, मैंने सुना कि रीनी डिपार्टमेंट को भी साथ लेकर रखा था, उन्होंने एक तखमीना बनाया गया है। लेकिन अब बात यह है कि तखमीना बनाने से नहीं होगा, बात यह है कि फर्दर लोगों को, अभी जिस तरीके से पिछले बार हमारे थासगाम में बाढ़ आया था, हमारे सुरु में बाढ़ आया था, तो वहाँ के सिटिंग काउंसलरों ने अपने CDF से पैसा देकर लोगों को घास पहुँचाया गया था, भूसा पहुँचाया गया था। अब डॉक्टर जफर से हमारा मुतालिबा है कि जितने भी लोगों को यहाँ पे परेशानी हुई, जिनके फसलें नुकसान हो गई, वो अपने CDF से लोगों को घास दिलाएं, लोगों को भूसा दिलाएं, कम से कम उनके घर में अनाज पहुँचाए, चारे का बंदोबस्त किया जाए। ये चीज़ें तो कर सकते हैं ना, और ये भी कर सकते हैं, इसमें नहीं करने वाली बात नहीं है कि यहाँ फौरी तौर एक LNT आप बेच कर यहाँ पानी को रिस्टोर कर सकते हैं, लोगों को राहत दिलाया जा सकते हैं। हमें उम्मीद है कि वो हमारा सिटिंग काउंसलर है, और मैंने कल देखा, ये भी एक लायक तारीफ है, कल मैंने उनको ललू में देखा, मैं वीडियो में देख रहा था, वो खुद स्वयं वहाँ पे कीचड़ पे जाके देख रहे थे। तो अच्छी बात है, आप यहाँ पे भी आ गए, हम आपको वेलकम करते हैं, लेकिन बात यह है कि आप एक बेहतरीन रिजल्ट और राहत लोगों को दी जाए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले मीडिया हजरत तेरा शुक्रिया जरत ची यारां दिका ngaci duk dara te yarang lep ngaci dika karari sahibi zes sukuli baranuk mana सही जरीन जुया अच्छा दिका फिर तो न सम अच्छा ऑफिस में नजरिन अच्छा दिया नो खासी शुजाक पे काबिलियत चिमे जरे या जा मना अका अच्छा जगह फीसो सब मना एलेबल बस अच्छा या एजुकेशन पा एप्लीकेशन दासो दोन इस्ता से दिका एसयूडी ngati sang kui dang khum moma या दिका मना तख्ता माता मोम है ठिदाला टंडे लांसो सो या जा मेहरबानी अच्छा जरी चैनल माध्यम जरे दिका रिटोरियों से दिका अच्छी सुकूल दासा फ्रू मना 80 पुलाज जो 80 पुलाज रूल दासा मना फ्रू जक पिचांग काबिलियत चिमेत मना ग्रोन ने चूसों से हम स्विच हल लेते जो स्कूल मना छन खोना जो हम स्विच छन खोना मना खस्ता हाल दासा फ्रू साक्सों से ना लोग ngata जिक्सेत मा चिबा से में जरे फ्रू सुनजोत बना सुसु फुल तां से चुन छे खतरत ngati di lampulang मना सख्ती बस ध्यान ता से चोर गुशत स्कूल पुनः मना जरूरत स्कूल लिंग अच्छा का जगह मना मोयदा बसे मना फर्स्ट क्लास जगह चोसुत मगर दी एसवीडी पोनिस ना दी ऑफिस पोनिस लेजी बसे अच्छा सम सिंग अच्छा फरियाद बसे जरे एप्लीकेशन था से दी कमान यहां जमे जर भी सब क्विज दी का एक्शन चिचा मलन न दू न चिन ची खुदा जने बाकी अस्सलाम वालेकुम أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم मेहरबानी आवाज साहब अंतों दी किसके दी जो मीडिया लेंस भी अंती शुक्रिया गरीबोनी या दी गरीबोनी दी चुला दुख दर है दी किसके अंते दी चुला दिन लेंस भी अंतों शुक्रिया मगर दी लुमा सुम्य जुदिया नुतीन आ लुमा चिची दी लुमा चिक आ लुमा चियत दी लुमा सुमकिल जोन्स आसपास गाँव में बेचारा गाँव में जिंग गप से और दवाई से तो
sayon se do la den son se lumo inna ko se kere na qabil son su dul bayt pe man pru bas biz bas ne shimi khatara do son se di luma sum kevia man yantan skyote eka ya la absar sa skyote sisi sa skyote de ke on se tar gosuk sisi sa jaga jaga ke son se merbani ya rishasde या दूसरों पासे या रंग कौन चला रहा है इन दूसरों पासे अच्छी जगह जाके कसों से गरीबों ने तो जगह जाके कसों से स्टार को सु बाकी अच्छी स्कूल इज़रूक दरे योग स्कूल पे अनुक छू खुरी खातर रसूं बाकी लंप कुरंग माने बिल्कुल चाहते कर दे खातर रसूं चुन सक बिल्कुल माने चांगें चे मिंदु गेरजिक्स या दूसरों से दो नाकाबिल से दो अच्छा दो छना मेहरबानी बस जल अजल ngचा स्कूल पु ngची खाते का ngचा जगह डिसाइड बस यत दो मेहरबानी अंते शस्ते ते का ngचा ची बस फौरन जल्दी शहर को सुचेदी स्कूल पु ngचा मना छुनी फिया खतरा सुन जमचे दूर को रहा है जो यत पनलम पो खतरा सुन लमन यो पुजुल बद भी जाली तं से बिंदुन चाते घर सुमना खत्म बाना छुन लमन मुश्किलात सुन सुस्ता क्यों मशीन क्यों मत तमाम दे पे जुल बतू मन नाकाबिल सोच मेहरबानी व सलाम अलैकुम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले ना यारा आशा दी कौंसलर दी कवरेज पे यारा बहुत बहुत शुक्रिया बाकी अच्छी दसा ना से दी पूरा कवरेज बस की सख्त जज दी का दी शुरू से माने दी सख्त बासों और अच्छी पे भी छू जो मतलब पीने वाला पानी बिल्कुल मतलब है नहीं गाँवों में ना नालों में पूरा गंदे पानी आ रहा है अभी पूरा कहीं से भी पानी का मौजूदा नहीं है कि कल एक ऑटोमोबाइल में पानी आया कल शाम को और उसके बाद आया नहीं इधर पानी के लिए कोई गाड़ी मतलब मौजूदा नहीं है और अभी इस वक्त बहुत गर्मी भी है कि बच्चों को नहाने धोने के लिए मतलब मुँह हाथ धोने के लिए तक भी पानी का मौजूदा नहीं है कि हमारे कसगर में पानी के लिए जल्दी मतलब उसको मतलब बनाने के लिए बहुत ज़रूरी है और जो जल जीवन बना हुआ है मतलब बहुत साल से 3-4 साल से पहले जो तो हमारे कसकर सिर्फ वही फन खा के चला गया उसका तो इतना भी फायदा नहीं हुआ कि जल जीवन का बिल्कुल सक्सेस है नहीं उसमें तो आज तक एक कतरा भी पानी नहीं आया पैप सिर्फ बिछा हुआ है ज़मीन के अंदर लगा हुआ है और पानी का तो बिल्कुल उसका ना के बराबर है बिल्कुल न लगाने से वो अच्छा था कि मतलब जल जीवन नहीं लगाने से भी अच्छा था कि हमारा अभी तो पूरे साथ कुछ खोद के उनको मतलब खोद के भी पानी आ गया अभी जो पानी फ्लड आ गया तो उसके लिए मतलब देखना चाहिए कि मतलब ये साहब जो भी एडमिशन है कि देखना चाहिए कि जल जीवन का ये फंड कैसे दिया उन्होंने मतलब ठेकेदार साहब को मतलब पेमेंट किया हो तो कैसे किया है कि हमारे गांव का पूरा फंड वो खा के मतलब ऐसे ही लगा दे लेकिन लोगों को पानी नहीं पहुंचा पानी का तो बिल्कुल ना के बराबर है और हमारे जो पहले 3-4 पोस्ट में पानी था कि वो भी बंद हो गया अभी तो बिल्कुल पानी है नहीं हमारे मस्जिद में पानी भी नहीं है मस्जिद के लिए भी वजू करने के लिए भी पानी नहीं है कि नहाना धोने के लिए कपड़ा धोने के लिए अभी बहुत दिक्कत पड़ रहा है कि इस पानी को जल्दी से जल्दी बनाए शुक्रिया वस्सलाम मेरे बहुत बहुत शुक्रिया अंगा बेचारा फ्रखन हमें 33 शकोल 4 कनाल से ऊपर जमीन सो से नुकसान जो इसका तरफ इसका यूं से 4 कनाल से ऊपर सचिन खतरा फरका खतरत बहुत शुक्रिया जी सीसी साहब यूं से दी कंगाची अल जहत संगरा जमीन लालूंग थसगाम थीना यूं से दी का शी से दुगा सोन दो उंदा चुक यूं से सो से दो इन्ना बही तोर यूं से दी कंगाचा काउंसलर ची फी से योत सीसी थोप से ना दी कंगाची जमीन ले चुक चिखता यूं मगसु दिरिंग थानला यंग कम से कम 4 खर्चत 5 से ऊपर 4 खर्चत नान ला खतरा सोसेत अखनाबाद ला खतरा सोसेत ना 4 खतरा सोन किसी सूरत से दिगा जीसीपी या एलएमटी क्यों से संगरा 15-20 जीसीपी तो कर सका नु जीसीपी चिचिक तंगमा याना हिकमत का तो मैं ना ngata सोसे बाहर तौर पर साल क्यों में हिकमत यो यारे दा दाम का तो मैं ना यारे दा कर सका पर चीज होतना यारी दगा दाम का तो मैं ngata प्राइवेट चन्ना पेनस दम से बाहर तौर पर दी छू ngata बाहर तौर पर हम तो सीधा बस पुतानु यारा दी क्यों से ngata एलएमटी तामी ngata रास्ता फीस हो गाजा को करना निनोस बुस करना के ग्रिप बुस करना के किसी सूरत दिनी हलबा फितोक सकबा ngata एलएमटी हलब से ngata दी हम तो बाहर तौर पुतानु मगसु दो मैं ना सेकत इन्ना नंखामा इन्ना यारा चुक चिस्ता यूं से
देसी यों चिन चिक फ्राट बसे संग्रह न लुक समेत कर से करपा दी के बाहर तो दरखास्त भी से इंतजार दुख से सन 7 बजे पर इंतजार दुख से देसी मोमा संग्रह न लुक से सुजित संग्रह सुन से सुजित लालू योत सुजित क्यांकुआ सुन से जरे फ्राट बसे देसी मैंने बिल्कुल कर सका लोगों पर मतंग सीसी एक नीलाम चिथों देखें लोग कौंसिलर इंडिया लोग सियासतों में दुख पे फारस पब्लिक में नफी से इंचा दुम्बची का गुरबची का मुश्किलात ची का सीसी का तो फन्ना कौंसिलर ची फन्ना दो फन में कुंतांग रंग सोचिल तोस कांग से दिरिंग चिंग आचा जंगमा संडे जगह आचा शरू दूं दिरिंग आचा 4 दिन सो या 5 दिन सो ngachir yamsul multakan met shisota sonot ngacha than ingid met sakat puchat kerset di choglain a choglain erish az de shakol phitok chakba bai tor par ngacha di ka elemti le bosu ngacha rasta ngacha phisetin saman pudi ka male ba ngacha yanta liqat ka to machana ngacha private penes damse ngatang de khorpus yeral ta chamin ka to zerna bahir tor par ngacha channa na penes kangsang ngacha mi bachi bagos de chiba sangba chiba nangkhangma ba chiba go erishas de chakol phitok chakpa dikanga cha LMT hlebasu stakhana hlebasu dunal changma laqchu zakat tamti nuqsan chungsenna farash mahlebasu yantishas de chakol बहुत बहुत शुक्रिया मीडिया पुल्ला मीडिया पर हजरत उन्दी का 7:30 के उनसे दी का कोई ngata से सु यहाँ चिक चीज़ तो सोने दिन जुदा तकन चीज़ पिंदे का नमन मुहम्मद वस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू Nime Mahmud Hussein Darbajo. Ya di rantak perina. Kasadi rantak puni da mana rozgar pe minya san mana duya mana da di hela chi son su duya merbani. Kasa mana tawa son su mana da buata ne su duya mana gama khere bindu kasa. Dun mana gama khere bindu da mana da na gapsi na mana khere mana chang pata mi sa son su duya wata ne su da basire. Kasadi ne amar di tira di to shi son su ne ja su duya bas. मेहरबानी अभी मना दना ngati ma da government hukumat sika to bana sangkata di mana di mana di kana ba yo ja mana dasan ya ran lepcin de mana lume kana di sakpo mana gangma ta ba sosya kasa मेहरबानी aposo no se di pe din son sen de di pe mana jalmus ko me di pe lepsen ya mana stoyot pe chamayot pe mana ta ba son se me ja kasa yeri jaga ina kasa ni jaga ina kasa कम से कम 300-400 फीट इंगा देते देने सिकन दिवंगो से दे दियाना दिक्कत सब बिस्कुटां दी दिवजिंग पुजा शिल्टोसां दे दिंदा पूरा गास दियानु यहाँ चोचास आजू ब्रुसो पिनिया पूरा ब्रुसो पिंदा सब पूरा दिया बेमगा से निया देखो दिपे पूरा आबाद ओल पिंदे पूरा ओल कम से 10 फीट फारा में आदा मैं यहाँ चिचिक बिल्कुल एक दाना भी नहीं मतलब मेरे यहाँ जितना पूरा नुकसान में पूरा चिचिक लाख तो मोल मना कम से दिया 10,000 यहाँ पिंगा मना ओ ngari ngaja personal go sos bine ay government nga 3,000 tasmin de nga 3-4-5,000 gas sada ji ara khachun na news sos bine ngas da sang yana to je jijik du so jijingis bine de yene zik yana ze ala angi jijik diga so yu 30 by 50 dia abe 50 by 20 o dia me chayan jame da sang yana bazukun du de Encame dün diye ngaji pura olup dedi çaman pura burbat sonsun de ya. Dilçaman yana zik zamana. ये पूरा देखो ये पूरा कम से कम मेरे को से 15-20 लाख का मुझे नुकसान आया अभी ता चीज रिजर्व नया अजुक से दिया ये नु दिया दिगल दे ये अजुकुन ये फिजू ओ ये जो हल्का शांति भी दे दा संदाज में सिर्फ फिशरीज पर समसंगा दिका माथन मजासिन बाकी दिया अच्छा पकाल भी सपिंदे इंश्योरेंस में ना था जिसु शी चेक में मसम में आ गए जिसु चेक समझना को अच्छा पकाल भी सपिंदे अगर कम 100-300 फुट का भी सपिंदे पूरा दा सा सुम जो सो यहाँ कम से कम महंगा सुम जिया रोजगार पिन अच्छा 7 भाई को एक जमाने में रोजगार सचिन में दसंग कम से कम इसमें 15 लाख का सामान बर्बाद खत्म सोचें मकामी, कौमी और बैनुल-अक़वामी ख़बरों से बाखबर रहने के लिए चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। साथ ही बेल आइकन दबाना न भूलें।